हेलो दोस्तों, क्या आप बिना कीबोर्ड पर देखे ही अच्छी तेज स्पीड से टाइपिंग को सीखना चाहते हैं? तो उसके लिए एक ही तरीका है और वह तरीका यह है कि हमें हमारे कीबोर्ड में यहाँ पर 3 रो मिलती है। तो हमें सबसे पहले हमारी उंगलियों को रखना आना चाहिए। हम हमारी उंगलियों को जब यहाँ रखना सीख जाते हैं तो हमारी उंगलियां यहाँ पर बीच वाली रो पर आती है। हमारी बीच वाली रो पर किस उंगली के नीचे कौन सी की है, सबसे पहले हमें इस चीज को माइंड में सेट कर लेना होगा। हमें केवल बीच वाली रो की ही तब तक प्रैक्टिस करना है जब तक कि हमारी उंगलियों के नीचे जो भी वर्ड है वह उन उंगलियों को याद न हो जाए। जब हमारी बीच वाली पूरी रो हमें अच्छे से याद हो जाए तब हमारी उंगलियों को यहाँ से उठाकर जब ऊपर वाली रो पर लेके जाएंगे